दुनिया के तमाम देशों में 15 जून को विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस मनाया जाता है। इस दिन बुजुर्गों के साथ हो रहे दुर्व्यवहार के खिलाफ आवाज उठाई जाती है तथा विश्व भर के वृद्धजनों को उनके अधिकारों के विषय में जागरूक भी किया जाता है। आजकल कई ऐसे मामले सुनने को मिलते हैं जहां लोग बूढ़े माँ बाप के साथ अच्छा बर्ताव नहीं करते हैं, उन्हें ओल्ड एज होम में रहने के लिए भेज देते हैं। उन्हें ओल्ड एज होम में रहने के लिए भेज देते हैं और भी कई तरीकों से परेशान करते हैं, जो बहुत ही दुखदाई है। भारत में बुजुर्गों को हमेशा से परिवार की रीढ़ की हड्डी माना गया है और सम्मान के मामले में सबसे ऊपरी स्तर पर रखा गया है, लेकिन बदलते माहौल के चलते बुजुर्ग आज हाशिए पर पहुंच गए हैं। यही वजह है कि यहां आए दिन बुजुर्गों के शारीरिक या मानसिक शोषण और इनके साथ दुर्व्यवहार को लेकर कोई ना कोई घटना सुनने को मिल ही जाती है। न केवल समाज बल्कि परिवार में बुजुर्ग कई परेशानियों से जूझ रहे हैं। उम्र बढ़ना नियति है जिससे हर किसी को गुजरना पड़ता है। ऐसे में हम एक बेहतर भविष्य के निर्माण के लिए अपनी अगली पीढ़ी को निधि समझते हैं और उसके परवरिश को कोई कमी नहीं छोड़ते, लेकिन जब सारी जिम्मेदारियों को निभाते निभाते उम्र ढलने लगती है और आप शारीरिक और वित्तीय स्तर पर कमजोर होने लगते हैं तो कई बार परिवार और समाज की उपेक्षा के शिकार होने लगते हैं। नाम क्या है आपका? आप कहाँ के रहने वाले हैं? अच्छा, क्या समस्या है आपकी? समस्या लड़का बच्चन से है जी। मकान नाम करो, मकान हमारे नाम है। अच्छा, आप बेद दे रोटी खावे को मिल गई। हम बीमार हैं, हानिया की बीमारी है जी। आपके साथ दुर्व्यवहार करते हैं क्या? आपका नाम क्या है? कौन सी क्लास में पढ़ती हैं आप? कौशल 8th क्लास में पढ़ती हैं आप। अच्छा, बुजुर्गों के प्रति आपका नज़रिया क्या है? बुजुर्गों का क्या करना चाहिए? बुजुर्गों का सम्मान करना चाहिए, उनकी बात माननी चाहिए जी। और उनका आदर करना चाहिए। इंटरनेशनल लॉयंस क्लब झांसी के नवीन गुप्ता ने कहा कि समाज और परिवार में बुजुर्गों के सम्मान और उनके गरिमा के स्थापित करने के उद्देश्य से दुनिया भर में आज यानी 15 जून को विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस मनाया जाता है। इस दिन का मुख्य उद्देश्य दुनिया भर में वृद्धजनों के साथ हो रहे दुर्व्यवहार के प्रति लोगों में जागरूकता फैलाना और उनके अधिकारों को बढ़ावा देना है। क्या नाम है? लायन नवीन गुप्ता। मैं 5 डिस्ट्रिक्ट गवर्नर लायंस क्लब इंटरनेशनल से हूँ। भैया, जो आज के टाइम में वृद्धजन दुर्व्यवहार हो रहा है, परिवार होने के बाद भी अनाथ आश्रम में रहते, क्या कहना चाहिए कि बच्चों के बुजुर्गों के साथ दुर्व्यवहार ना हो, लोगों में जागरूकता फैले? इसमें इस भागदौड़ भरी ज़िंदगी में लोग इतने व्यस्त रहते हैं कि उन्हें अपने बुजुर्गों का ध्यान रखने का समय नहीं मिलता है और वो अपने बच्चों में, अपने परिवार में और धन के अभाव के कारण इस तरह का व्यवहार करते हैं। इसमें थोड़ा सा पेशेंस की ज़रूरत है। अगर वो दिमाग लगा के और अच्छी तरह से करें तो वृद्धजन जो हैं किसी न किसी रूप में उन्होंने पहले भी कार्य किया है और उनकी किसी की पेंशन आती है, किसी को किसी तरह से आय का स्रोत है, उसको अगर अच्छी तरह से मैनेज कर दें तो उन्हें आवश्यकता नहीं होगी और व्यवहार थोड़ा अच्छा रखें, कूल रहें। जैसे बच्चों के साथ कूल रह के व्यवहार करते हैं उसी तरह से सोचना चाहिए कि हमें बुजुर्गों के साथ भी कूल रह के व्यवहार करना है। तो ना तो वो अपने से अलग होना चाहेंगे, ना वृद्धाश्रम जाना चाहेंगे, ना ही आप उन्हें वृद्धाश्रम भेजोगे। जब आप कूल रहोगे तो उनके मन में भी अच्छी भावनाएं आएंगी और वो आपके परिवार को भी सुरक्षित रखने में आपका सहयोग करेंगे। चूँकि वृद्ध जब तक रहता है तो एक शान रहती है घर में और उसको शान और आन के साथ जब हम लोग रहते हैं तो एक डर रहता है, कोई गलत काम करने वाला नहीं आता है घर में, कोई गलत काम घर वाले नहीं करते हैं और एक तरह से ये होता है कि एक माहौल, एक सामंजस्य का माहौल बना होता है। और जैसे बच्चों के बारे में सोचते हैं ऐसे थोड़ा सा बुजुर्गों के बारे में सोचेंगे तो उनकी आशीष और उनका सहयोग वो आपके लिए एक कवच का काम करेगा। तो हम तो हर युवाओं से ये कहेंगे जिनके वृद्ध माता पिता हैं वो अपने माता पिता का अच्छे से ध्यान रखें। अगर थोड़ा सा भी अच्छा व्यवहार उनसे करते हैं तो उन्हें उससे डबल आशीर्वाद और अच्छा व्यवहार अपने माता पिता से मिलेगा, जिससे उन्हें एक ऊर्जा
मिलेगी और वो अपने कार्य में और सफलता प्रदान करेंगे, ऐसा हमारा मानना है। न्यूज बीके के लिए देवेश कुमार स्वर्णकार के साथ मोहम्मद सैफ की खास रिपोर्ट। PK University. Build a great career at PK University. Admission open for medical science, B Pharma, M Pharma, BSc, BTech, MTech and Polytechnic Diploma. Contact now www.pkuniversity.edu.in. Address Thandra Village, Jhansi Road, Shivpuri. आधुनिक दौर में बेहतर शिक्षा का एक ही विकल्प, मून इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल मॉड झांसी। स्मार्ट क्लासेस, एक्सपीरियंस टीचर्स, इंटरनेशनल गेम्स, आर्ट एंड क्राफ्ट, योगा एंड जिम्नेजियम, म्यूजिक एंड डांस क्लासेस, एडवांस लाइब्रेरी, स्मार्ट कंप्यूटर एंड साइंस लैब सहित अत्याधुनिक सुविधाओं से परिपूर्ण एकमात्र विद्यालय मून इंटरनेशनल पब्लिक स्कूल, कानपुर रोड, मॉड झांसी। कृषि के क्षेत्र में सवारें अपना भविष्य, आज ही एडमिशन लें। जिले का सबसे उत्तम कृषि महाविद्यालय श्याम राघवेंद्र कृषि महाविद्यालय व डिग्री कॉलेज, BSc कृषि BA, B.Ed, B.Com, BSc बायोमैथ, ग्राम धवाकर, मऊरानीपुर, झांसी।